हेलो फ्रेंट वेलकम टू माई चानल होममेच तड़का तो आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ ब्रेट सेंडविच रेसिपी तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने धेर सारी सबजियों का यूज किया है तो आपके बच्चों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आने तो मैंने यहां पर बारीक कटेवे प्याज ले लिए हैं बारीक कटीवी शिमला मिर्च ले लिए और बारीक कटीवी गाजर ले लिए कुछ बारीक कटेवे टमाटर ले लिए हैं और बारीक कटीवी हरी धनिया ले लिए इसमें मैंने हाफ टेबल स्पोन के करीब चाट मसा अगर आपके बच्चे इसको पसंद करते हैं अगर आप यह स्किप करना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं अब मैंने इसमें एट किया है घर की फ्रेश मलाई और इन सब चीजों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है तो यह हमारा मिक्शर रेड़ी है तो यहां पर मैंने एक ब्राउन ब्रेड का स्लाइस लिया है और आप इस मिक्शर को इस पर अच्छे से स्प्रेड कर दें तो इस तरह से हमने एक ब्रेड का सेंडविच मना के रेड़ी कर लिया है इसी तरह इस फिलिम को हम एक दूसरी ब्रेड लेकर दूसरा सेंडविच तय यार कर लेंगे, तो मैंने यहां पर ब्राउन ब्रेट का यूज किया है, आप चाहे तो इसकी जगह पर वाइड ब्रेट का यूज कर सकते हैं, तो मैंने एक ये पैन ले लिया है, और जब आपका पैन अच्छे से गरम हो जाए, तो आप इसमें बटर या घी, जो भी चाहें, यूज करें, और अच्छे से इस पर स्प्रेट कर दें, तो जब आपका पैन अच्छे से गरम हो जाए, तो आप इसमें जो सेंडविच हमने बनाई है, उसको सिखने के लिए रग दें, और इस तरह से दबा दबा के आप इसको धीमियाज पर सेक लें, इस साइट से भी बटर लगा दें, और इसको पलटके दूसरी तरफ से भी क्रिस्पी कर लें, धीमियाज पर आपको यह करना है, ताकि यह धीरे-धीरे क्रिस्पी हो, अगर आप इसको तेज आँपे करेंगे तो यह एकदम से ब्रेट आपकी जल जाएंगी, तो यह देखें, मैंने दोनों गी लगा लिया उपर से और इनको पलट लिया है, और दूसरी तरफ से भी हमने धीमियाज पर इनको सेख लेना है, यह हमारी ब्रेट दोनों तरफ से अच्छी सिख चुकी है, और दोनों तरफ से हमने यह क्रिस्पी कर ली है, तो अब आप इन्हें एक प्लेट पे निकाल तो ये देखिए हमारी दोनों bread ready है अब आप इन्हें cut करके serve कर ले ये देखिए ये sandwich बड़े ही tasty और बड़े ही मज़दार बने है ये आपके बच्चों को जरूर पसंद आएंगे तो आप इनको एक बार जरूर ट्राइ करें बड़े ही जटपट बन जाते हैं और अगर आप को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे like करें share करें comment करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले thanks for watching bye bye